गुड मॉर्निंग गाइस। तो आज हमारे प्यारे व्यू के साथ दिन की शुरुआत हुई है और आज हमारा चेकआउट है। हम निकलेंगे आज साथ में फ़ोटोज़ पहले हमने सोचा क्लिक कराएंगे क्योंकि धूप बहुत अच्छी निकली हुई थी। पहले मैंने कुछ इंडिविजुअल फ़ोटो क्लिक करवाई, उसके बाद हमने फिर ग्रुप में फ़ोटो क्लिक करवाई जाने से पहले बाहर भी, और उसके बाद फिर हम बादल को लेके गए क्लिनिक, वहाँ पे उसका फर्स्ट एड करवाया, टेटनेस लगवाया और फिर उसके बाद हम निकल गए। प्यारे से माउंटेन व्यू के साथ हम धीरे धीरे गाने सुनते हुए निकल गए घर की तरफ और फिर ये माहौल देखते ही दिल्ली आ गया भाई।